अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपका मोबाइल जो है पानी में गिर जाए और वो जो है डैमेज हो जाए तो आप इसको घर में किस तरीके से जो है उसको अच्छी तरीके से ये स्टेप जो है फॉलो करके इंशाल्लाह उसको सही तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि अपने मोबाइल को स्विच ऑफ कर दें, यानी जो भी स्मार्टफोन आपके मोबाइल या कोई भी मोबाइल हो वो गिर जाए तो इसको पानी में गिरने के बाद क्या करें, उसको उठाएं और उसको स्विच ऑफ कर दें। इसके बाद उससे सिम कार्ड वगैरह, मेमोरी कार्ड वगैरह सब कुछ जो है वहाँ से निकाल दें। इसके बाद आपने क्या करना है, इसके बाद आपने करना है कि उसको अच्छे तरीके से कपड़े से सुखाना है ताकि वो जो है अच्छे तरीके से सूख जाए। इसके बाद आपने क्या करना है, इसके बाद आपने करना है कि वो आपने सूरज की तपिश को रखना है ताकि वो उससे जो है अंदर की पानी भी उससे हट जाए। इसके बाद ये सब काम करने के बाद आपने उसको कच्चे चावल में रखना है। जब आप इसको कच्चे चावल में रखते हैं तो चावल से जो है पानी उसको जो है जज़ब करता है और आपका मोबाइल, इसके बाद जो है आप उसको ओपन कर दीजिए तो इंशाल्लाह वो बहुत तरीके से सही तरीके से काम करेगा। उसको जल्दी ओपन ना करें, बहुत देर बाद उसको ओपन करें तो इंशाल्लाह आपका मोबाइल जो है सही तरीके से काम करेगा।